दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मैक्स का सीलिंग फैन जो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। दोस्तों ये आ चुका है। आज हम इसका इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं वो भी करके बताएंगे दोस्तों, जो आप अपने घर पर खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों बिना वायरमैन की मदद से। ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और ये है वारंटी कार्ड और ये एसेसरीज फैन की। और फैन काफ़ी स्टाइलिश दिख रहा है, फिनिशिंग भी बढ़िया एकदम। ऑर्डर करने के लिए लिंक कमेंट बॉक्स में पिन है। तो दोस्तों ये ब्लेड ओपन कर रहे हैं, देख सकते हैं दोस्तों आप, काफ़ी कमाल के और स्टाइलिश ब्लेड लग रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम इसको इंस्टॉलेशन करेंगे। तो जो हमारे पास एसेसरीज है वो एसेसरीज हम ब्लेड के टॉप साइड पे लगाएंगे दोस्तों। स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसे फिट कर देंगे। इस तरीके से हम इसके लिए स्क्रू लगाएंगे, स्मॉल स्क्रू जो उसके पैकेट में आए हैं। हमने तीनों ब्लेड की एसेसरीज तो कंप्लीट कर ली है दोस्तों। अब इसके बाद हमने लाए फैन रोडर। अभी हम इसको स्क्रू ड्राइवर से नटे ओपन कर लेंगे और यहाँ पर तीनों ब्लेड सेट कर देंगे अच्छी तरह से। तो फाइनली दोस्तों हमने फ़ैन को अच्छी तरह से सीलिंग में सेट कर दिया है और फिटिंग भी काफ़ी परफेक्ट हो चुकी है और अच्छा भी लग रहा है दोस्तों। देखिए आप, काफ़ी स्टाइलिश लग रहा है। और ये हमने फ़ैन स्टार्ट किया है और काफ़ी बेहतरीन हवा दे रहा है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें।